बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत के साथ होंगे। नाजरीन, आज मैं आपको डिस्प्रिन की गोली अगर आप कपड़े में डाल देते हैं धोते वक्त तो आपके कपड़े कितने साफ और चमकदार हो सकते हैं, ये आप देखकर हैरान रह सकते हैं। नाजरीन, तो आइए मैं आपको इसका तरीका बताती हूँ कि डिस्प्रिन की गोली किस तरह से आपको कपड़े में डालनी है। नाजरीन, डिस्प्रिन को हम अक्सर सर दर्द में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि आप हैरान रह जाएंगे कि इसका अमल इस तरह भी हो सकता है। अगर आप वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने से पहले डिस्प्रिन को वॉशिंग मशीन में डाल दें तो कपड़े साफ और उजले हो जाएंगे। सफेद कपड़ों को उजला बनाने के लिए इससे बेहतरीन टोटका नाजरीन और कोई हो ही नहीं सकता। डिस्प्रिन की वजह से हर तरह के जिद्दी दाग भी साफ हो जाएंगे और कपड़ों की धुलाई में आने वाला आपका खर्चा भी कम होगा। वॉशिंग मशीन में नीम गर्म पानी डालने के बाद इसमें डिस्प्रिन डालें। बेहतर यह है कि डिस्प्रिन की ये गोलियां हल करके डाली जाएं ताकि कपड़ों को यकसां धुलाई मिल सके। कपड़ों को सारी रात इस पानी में 2 बार रहने दें और अगली सुबह मशीन को चलाएं और इसमें 3 या 4 डिस्प्रिन की गोलियां डालें। आप ये देखकर हैरान रह जाएंगे कि कपड़ों के धुलने के बाद जो कपड़े हैं वो बिल्कुल साफ हो गए हैं और सफेद कपड़े तो रंगदार कपड़ों से भी साफ नजर आएंगे। तो नाजरीन, सिर्फ 4 गोलियां डिस्प्रिन की अपनी वॉशिंग मशीन में डालिए और फिर इसका कमाल देखिए। सिर्फ एक बार करके देखेंगे आप, बार बार करेंगे। तो नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आपको डिस्प्रिन का ये टोटका जरूर पसंद आएगा। सिर्फ एक बार कीजिए और मुझे दुआओं में जरूर याद रखिए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और वो भी आपकी पसंद की वीडियो के साथ। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।